दुआ वो होती है जो दिल से निकले, चाहे वो किसी भी यानी कोई भी जुबान हो। सुबहान अल्लाह, थ्रो योर हार्ट आउट, ए अल्लाह मुझे ये चाहिए, राइट। अब मैं समझता हूँ कि अगर बंदे को नहीं भी कोई सुन्नत के मुताबिक दुआ आती है ना, एटलीस्ट आस्क हिम, ये नहीं अपने दिल से दुआ मांगे, और ऐसे मांगे जैसे आप यानी फॉर एग्जांपल जो एक माँ का और बच्चे का रिलेशनशिप होता है ना, माँ कैसे कैसे गिड़गिड़ाता है बच्चा माँ के सामने, मामा जी मुझे ये भी चाहिए, फिर मैं नहीं जानता, बस मुझे चाहिए, और जिद करके ले लेता है।